अगर आपने ध्यान दिया हो तो आपने देखा होगा कि भारत का हर मोबाइल नंबर +91 से शुरू होता है, किसी और दूसरे नंबर जैसे +1 +25 से नहीं। ऐसा क्यों? तो मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों, ऐसा करने के पीछे एक संगठन है जिसका नाम है ITU यानी इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन। इसने दुनिया को 9 भागों में बांटा है और सभी को अलग अलग तरह का कोड दिया है। जैसे नॉर्थ अमेरिका के ऊपरी देशों का कोड शुरू होता है +1 से, अफ्रीकी देशों का कोड 3 अंकों का होता है। उसी तरह भारत साउथ एशिया और मिडिल ईस्ट डायलिंग कोड के अंदर आता है जिसका कोड शुरू होता है +9 से। इसीलिए भारत का कोड है +91, पाकिस्तान का +92 और अफगानिस्तान का +93।